गुरुजी, मेरा जो छोटा बच्चा है 2 साल का, इसके हाथ से क्या हुआ, 3-4 महीने का बिल्ली का बच्चा था। ये खेल खेल में उसको पटक दिया, पटका तो जान से ही मर गया। तो इसके हाथ से जो पाप हुआ है तो हम कोई बात नहीं, 5 साल तक के बच्चे से कोई पाप हो जाए तो वह पाप बच्चे को नहीं उसके पिता को लगता हो। पिता को और माँ को लगेगा ऐसा? हाँ। तो वो पाप धोने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, वो थोड़ा बताइए। सुना है हमने कि बिल्ली मर जाए तो सोने की बिल्ली बनाकर दान करना चाहिए। जी प्रभु।